मैंने उसे पता ही नहीं लगने दिया। वो छुपने गई तो मैंने उसके पैसे छुपा लिए। ऐसे ही दूर से रोज जब गुड़िया फिर से दूध लेकर वापस आ रही थी तो जग्गू कौवा फिर से उसे रोक लेता है। गुड़िया, क्या आपकी मम्मा ने कल आपको मारा था? नहीं, मेरी मम्मा मुझे नहीं मारती। मेरी मम्मा बहुत अच्छी है। और आप जाएं, मम्मा ने मुझे आपसे खेलने से रोक रखा है। गुड़िया का यही कहना था कि जग्गू को गुस्सा आ जाता है और वो गुड़िया की दूध वाली बाल्टी को गिरा देता है। दुष्ट कन्ने, ये क्या किया आपने? आपने मेरा सारा दूध ही गिरा दिया। अगर कल मार नहीं पड़ी तो आज पड़ेगी। ऐसा कहते हुए जग्गू वहाँ से भाग जाता है। मैं भी अपनी मम्मा को साथ लेकर अभी तुम्हारी मम्मा को बताती हूँ। फिर गुड़िया अपनी मम्मा को साथ लेती है और गौरी के पास जाती है। गौरी बहन, आपका जग्गू मेरी गुड़िया को हर समय तंग करता है। आंटी, आंटी, कल जग्गू ने मेरे पैसे चुरा लिए और आज मेरा दूध गिरा दिया। वो हमेशा मुझे तंग करता है। तो क्या तुम्हारे कहने पर मैं अपने बेटे को मारने लग जाऊं? तुम मेरे बेटे से दूर रहा करो। तुम्हें पता तो है मेरा जग्गू थोड़ा शरारती है। गौरी बहन, अगर आप उसे रोकेंगी नहीं तो एक ना एक दिन उसकी कोई शरारत उसे नुकसान भी पहुंचा सकती है। तुम जाओ यहाँ से, मैं रोक लूंगी अपने बेटे को। मुझे ज्यादा चूं-चूं ना सुनाओ। फिर चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर वहाँ से चली जाती है। गुड़िया बेटी, आज के बाद अगर जग्गू आपको बुलाए तो उसकी कोई बात नहीं सुननी और उसके पास रुकना भी नहीं। मम्मा, मैं कब उसके पास जाती हूँ? वो तो खुद मुझे हर रोज तंग करता है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन गुड़िया नदी पर जा रही थी कि जग्गू पीछे से आकर गुड़िया से कहता है, गुड़िया चलो पहाड़ों पर चलें, वहाँ जाकर खेलेंगे। परंतु गुड़िया जग्गू की बात सुनी अनसुनी करते हुए आगे बढ़ जाती है और जग्गू कौवा अकेले ही पहाड़ों की तरफ चला जाता है। इस सुराख में यकीनन किसी पक्षी के छोटे बच्चे होंगे। चलो मैं उन्हें तंग करता हूँ। ऐसा सोचते हुए जग्गू कौवा पेड़ के सुराख में घुस जाता है। मुझे 2 दिन लग जाएंगे अपनी बहन की शादी में और मैं अपने घर का दरवाजा बाहर से बंद कर देता हूँ। ऐसा सोचते हुए वो पक्षी अपने घर का दरवाजा बाहर से बंद कर देता है और चला जाता है। जग्गू जो उस सुराख में था शोर मचाता है, मुझे बाहर निकालो, कोई मुझे बाहर निकालो, मैं अंदर हूँ। तो वहाँ कौन था जो उसकी आवाज सुनता? ऐसे ही शाम हो जाती है। कालू जी, मेरा जग्गू अभी तक नहीं लौटा, न जाने कहाँ चला गया है। चलो तो उसे कहीं देखते हैं। कहीं वो कबूतर के पास ना चला गया हो। चलो पहले कबूतर के पास जाते हैं। कबूतर, कबूतर, मेरा बेटा जग्गू सुबह से कहीं गया हुआ है, तुम्हारे पास तो नहीं आया? नहीं गौरी बहन, मेरे पास तो नहीं आया। आप चिड़िया के पास जाएं। जग्गू हर समय चिड़िया की बेटी गुड़िया को तंग करता रहता है। हो सकता है कि आज फिर उसे तंग करने उसके ही घर गया हो। फिर गौरी और कालू चिड़िया के पास जाते हैं। चिड़िया बहन, मेरा जग्गू न जाने कहाँ चला गया, सुबह से गायब है। गौरी बहन, मैंने तो गुड़िया को जग्गू से खेलने से रोक रखा है। वो इसे हर समय तंग करता है। आंटी, जग्गू अभी तक घर वापस नहीं आया? नहीं बेटी, वो तो सुबह ही घर से निकल गया था, अब तक नहीं लौटा। मम्मा, मुझे पता है जग्गू कहाँ होगा। मम्मा, मैं जाती हूँ। जाओ बेटा और ढूंढो कहीं से जग्गू को। फिर गुड़िया तुरंत पहाड़ों की तरफ जाती है क्योंकि जग्गू जाते हुए गुड़िया को बता कर जो गया था कि मैं पहाड़ों की तरफ जा रहा हूँ। गुड़िया पहाड़ों पर जाकर जग्गू को आवाज देती है, जग्गू, जग्गू, तुम कहाँ हो? मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ इस पेड़ के सुराख में फंस गया हूँ। आवाज सुनकर गुड़िया उस सुराख का दरवाजा खोलती है तो जग्गू पसीने से भीगा हुआ बाहर निकलता है। जग्गू,
गौरी बहुत शर्मिंदा थी। चिड़िया बहन, मुझे माफ कर दे। आज गुड़िया के ही कारण मेरा बेटा जिंदा है। अब हमारे जग्गू को भी एहसास हो गया है कि ऐसे हर समय शरारतें करने से कभी-कभी हम बड़ी मुसीबत में पड़ जाते हैं। गौरी बहन, हमें शुरू से ही अपने बच्चों को अच्छे काम सिखाने चाहिए ताकि कल हम उन्हें एक अच्छा और सच्चा पक्षी बना सकें। उस दिन के बाद जग्गू गुड़िया का पक्का और सच्चा दोस्त बन जाता है और फिर कभी कोई शरारत नहीं करता।